Gorgeous. I need that. Okay. Good? Yes. For sure, ma'am, you're looking very pretty and very gorgeous. Oh. And I have said, and a very, very happy birthday. Thank so, you how was your so day? Much. My day was amazing. My family always brings out some surprise element. I don't know how they do it, but they really make it very exciting for me. My mom is here after a couple of years, so I'm very excited like to spend my birthday with her. We have a tradition of going to an orphanage and, you know, connecting. Firstly, very happy birthday to you. Exactly. How was your day? Please tell me something about your day. It was amazing. I couldn't have asked for more. Every year, my family surprises me with little things, and little things is what matters, right? So, and then we have a tradition to go to an orphanage, and we did that. We continued doing that, which was very soul fulfilling. And then there was shopping, and then there was this party, and then there was all of you, and now the party is getting even more exciting. Yeah. Okay, ma'am. So, who was the first person to wish you an exact time? My mom. She never misses to do that. Like, I don't know how she does that, but she never misses to do that. So, yeah, my mom. Okay, so what are the surprises are you waiting for tonight? I am actually waiting for my friends to come. They've not come yet, and I know they're going to bring in some crazy vibes, crazy energy here. Most of the surprise I've already received. I woke up with flowers and chocolates and some healthy fruits, which was unusual but nice. So, yeah, let's see what my friends have to bring in. Okay, so any upcoming project you'd like to share, because viewers are waiting for you. I'm waiting for the viewers to see me too, but there's a lot going on. I'm coming back after 4 years, so there's a lot going on. There's so much that I'm figuring out what I need to do, what I don't need to do. Great positive things are happening, but nothing is such that I can disclose right now, and I hope you all respect that. But I'm being back soon, that's for sure. Well, ma'am, any memorable birthday you'd like to share until now? Most of my childhood birthdays, actually. You know, when we're a child, little things matter. Like, decisions like, main school mein kaun sa chocolate dungi is the most exciting thing. And I think that simplicity, I miss. You know, as you grow older, aapko fancy cheezo ke peeche padhna hota hai. But childhood memories, oh my god, I miss them. People say, or you believe it or not, agar birthday ki din agar kuch manga jata hai, so people say it is fulfilled or it is bahut jald puri hoti hai. So is there any your wish? Haan, matlab bahut sari, but one off is to pick the right show. You know, lot has been offered, as I told you, but to pick the right show and to be on the right platform where my audiences can relate with me is my wish for this year. Like, yeah, I want to be back and I want to do it for my audiences. There are a lot of people who message me and tell me, we want to see you. So, that's my wish. Okay, lastly, ma'am, any message you'd like to give to your fans who are wishing for your morning? I always keep saying one thing. We actors shoot in extreme conditions. In extreme health conditions, in extreme weather conditions, mental conditions, वो आधा घंटा जो हम shoot करते हैं, वो आपको सिर्फ आधा घंटा लगता है, पर हम बहुत मेहनत डालते हैं, so thank you हमें इतना प्यार करने के लिए, मुझे इतना प्यार करने के लिए, 4 साल में नहीं थी, but I never felt like मैं नहीं हूँ, because you all kept sending me messages, and thank you for doing that. I am so grateful. I must have done something nice, something good, something right. Thank you, ma'am. Have a pleasure. Thank you. पूछ लो. अरे बहुत ही ज़्यादा excited हूँ. इरा का birthday है तो क्यों कैसे ना excited हुए. Surprise तो एक्चुअली कल था जब मैंने मतलब व्हेन आई सेंट हर द गिफ्ट तो दैट वाज अ सरप्राइज. तो आज ये पार्टी तो पहले से डिसाइडेड था तो इट्स अमेजिंग. गिफ्ट तो सरप्राइज है जो मैंने उसको भेज दिया एंड आई एम श्योर उसको वो बहुत पसंद है.
इरा के साथ बेस्ट मेमोरीज तो बहुत सारी हैं. अभी रिसेंटली हम लोग एक पार्टी में गए थे, तो पूरे रास्ते हम जो है ना पूरे रास्ते हम लाइव करते हुए आए थे, तो दैट वाज अ वेरी गुड मेमोरी. जो शायद उसको भी पता हो, वो भी यही चेरिश करना चाहेगी कि दैट वाज अ वेरी गुड मेमोरी, जो हम पूरे रास्ते में इंस्टाग्राम लाइव थे और वी वर हैविंग अ लॉट ऑफ फन. थैंक यू. आई गेट रियली एक्साइटेड विद बर्थडेज. मैं भी बर्थडे सेलिब्रेट करता हूँ एंड इट्स नाइस टू हैव अ फ्रेंड सेलिब्रेट द बर्थडे, स्पेशली व्हेन आई हैव इट. आई डोंट मीट हर वेरी ऑफन और सडनली एक सरप्राइज मैसेज आया एंड शी सेड यू नो यू हैव टू कम, आई एम कॉलिंग ऑल माई ओल्ड फ्रेंड्स एंड सो इट्स अ ग्रेट सरप्राइज. हम एक्चुअली हाल ही में मिले थे बहुत टाइम के बाद एंड दिस वॉज अ नाइस रियूनियन अगेन. सो आई विश हर ऑल द वेरी बेस्ट फॉर हेल्थ, हैप्पीनेस एंड सक्सेस. नो, शी इज़ गोइंग टू गेट दिस सरप्राइज कि मैं आया हूँ, क्योंकि मैंने उसको बोला था कि आई कॉन्ट कम, मैं नहीं आ सकता, मैं शूटिंग कर रहा हूँ एंड फाइनली आई हैव जस्ट कम. सो शी डजंट नो येट. यस. तो मैंने इश्क में मर जावा कम्प्लीट किया कैमियो, अब मैंने गुड्डन किया है. अब एक्चुअली मैं थोड़ा राइटिंग में बिजी था और राइटिंग का प्रोसेस ऐसा है कि अगर आप डेली शो कर रहे हो, इफ़ यू रियली वर्किंग ऑन टेलीविजन एवरी डे, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू सिट एंड राइट. एंड आई एम राइटिंग फॉर द वेब, आई एम रियली क्रिएटिंग कंटेंट फॉर द वेब फॉर डिफरेंट चैनल्स, यू नो. सो एट द मोमेंट देर इज समथिंग इन द पाइपलाइन दैट आई एम राइटिंग एज वेल एज एक्टिंग इन फॉर क्वाइट अ नोटेबल डायरेक्टर, बट दिस इज समथिंग आई कैन ओनली रिवील वंस I can reveal it. Yeah. So. All right. Thank you so much. Thank you and happy birthday, Ira. Happy evening. Thank you very much. Cheers. Local है क्या ये? पूरे अमेरिका में सिर्फ हूस्टन में. पूरे अमेरिका. No surprise from my side. It was surprising to get a call from her, which is good. So I just want to wish her a very happy birthday and a very prosperous year and very, you know, all happiness and, you know, all success in the future. I hope we make enough memories today that we can share. Let's not go there. Any one quality do you like the most about Ira? I think she's a very warm person, very friendly, very, you know, very, very warm person. I mean, good person, good at heart. What more do you want in a person? Any upcoming projects that you have that you would like to share with us? I did a web series for Sony. I'm doing one more for Boot right now. And then I'm doing something on my own also, which I would rather not talk. क्योंकि वो क्या बोलते हैं, वो नज़र लग जाती है. काजल लगा के नहीं आया वो. नज़र लग जाएगी. Pardon? Yeah, I hope she gets all that she wants. You know, I wish her a very, very happy new year. I hope she keeps looking as beautiful, as young, as happy forever. Thank you. Happy birthday. Wait, visual. One second. One more. रुक जाओ भाई।
लेंस आ रहा है पीछे कर भाई एक मिनट फोटो करते हैं मेरा 1 सेकंड अच्छा हां चलेगा चलेगा अरे यस नाइस क्या नाम है इनके ब्यूटीफुल हो और हम इसे एक बड़े पर्दे पे देखना चाहते हैं ये ब्लेसिंग देना चाहती हूँ मैं और आई एम श्योर कि वो आएगी और बहुत अच्छा काम करेगी इरा ये मैं इसको दिल से दुआ दे रही हूँ और ये होगा मैं ये कहना चाहूँगा प्रोफेशनल चीज़ें तो हो ही बट ये जो लड़की है ना जितनी खूबसूरत दिखती है ना उतनी ही प्यारी लड़की है तो इसको जिंदगी में सबसे ज्यादा प्यार मिले ढेर सारा प्यार मिले क्यों एंड आई वुड टेल हर बेबी काम वाम तो सब हो जाएगा है ना वो तो होना ही है मतलब कहाँ जाएगा काम तो हम ही करेंगे ठीक है दूसरी चीज ये कि जस्ट कीप ऑन लुकिंग हॉट कीप ऑन इंस्पायरिंग मी दैट्स इट आई वांट फ्रॉम यू बेबी आई लव यू हैप्पी बर्थडे ओके यहाँ पर जो भी आए सब अपने अपने सरप्राइज के साथ आए कुछ ना कुछ अलग करने की देखिए सब आप लोगों का क्या क्या प्लान है सरप्राइज जो है एक तो पप्पियां थी जो इनको मिल गई है इट्स कॉल्ड सरप्राइज फॉर अ रीजन नो राइट अभी तो ये आए हैं और दूसरा सरप्राइज ये है कि थोड़ा टाइम दो अभी तो हम हाँ एक्चुअली हमने एंटर किया है अभी तो ये ऊपर नहीं गए हैं तो मैं वेट कर रही हूँ कि ये लोग ऊपर कब जाएंगे क्योंकि मुझे पता है कि अच्छा ऊपर भी है there's a lot of things unfolding so it's a surprise for you that's a surprise starter this is a starter the main course is upset what surprise fuck I am excited what surprise ओके जितना मस्ती मजा चल रहा है देख के लगता है बहुत ही अच्छा बॉन्डिंग है आप में तो एक एक करके आप अगर इरा मैम की क्वालिटी जो आपको बहुत अच्छी लगती है देखो इरा की जो ड्रेसेस है ना
मैं चोरी करने वाली हूँ। ओए होए होए क्यों कपड़े के? मैं अगर कुछ कर सकती हूँ ना, मैं इसके लिए तो करती हूँ। आई थिंक आई कैन बी अ पर्सनल स्टाइलिस्ट फॉर अ लॉट ऑफ एक्टर्स एंड आई डोंट मीन इट इन अ बैड वे। आई जस्ट फील लाइक इट कैन बी एन ऑल्टरनेट करियर। एंड वन थिंग, शी नेवर शेयर्स हर क्लोथ, बट देन आई एम द ओनली वन। अच्छा मैं बोलूँ एक क्वालिटी, शी इज नॉट फेक, शी इज व्हाट शी इज एंड शी लव्स। देखो लाल लाल लग रही है ना। अच्छा मैं ये कहना चाहूँगा कि लड़कियों के लिए तो स्टाइलिंग करती है, आई वॉन्ट टू सी हाउ शी स्टाइल्स फॉर मेन, राइट? सो नेक्स्ट टाइम शी विल डू दैट फॉर मी, राइट? सभी लोग ने आपकी तारीफ की और एक खूबियाँ बताई, आप इन तीनों की एक खूबियाँ बताइए। वाओ, सबसे खास सबसे ज्यादा मेरी आई एम वेटिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल बोलने की जरूरत है? नहीं जरूरत है, है मुझे नहीं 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 बोलना है, बोलना है, हमें सुनना है। शुरू कर ही देते हैं क्योंकि मैं बोलना बहुत मेरी दो मेरी दो इनकी दिस गर्ल, हम बहुत टाइम नहीं हुए मिले उसको, बट शी इज सो वार्म, शी इज सो स्वीट एंड शी इज सो ओपन टू मेकिंग फ्रेंड्स। सेट पे काम करके 12 घंटे ना कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लेना चाहता किसी के लिए, बट लुक व्हाट शी इज डूइंग, दिस डिफाइंस हर सिंपलिसिटी। आई लव यू। और सरप्राइज दिया, शी टोल्ड मी शी इज नॉट कमिंग एज, एंड देयर वाज सरप्राइज। इनके लिए भी था, इनके लिए भी था, वही जो सरप्राइज है, बहुत बड़ा सरप्राइज। ओके, ये मींस पहला सरप्राइज है, ये शुरुआत है। हां, आगे आगे देखो होता है क्या। दिस गाय, I think there is no other guy on TV who's as charming in real life or on screen as this guy is. So check him out. And ab to sir single bhi nahi rahe, to you know, sorry, ouch, but sir single nahi rahe, but he's so charming as a person. He's so nice, he's so sweet, he wants to come and give you compliments. bahut kam log aise karte hain, not because he wants to be cheesy, but because वो एक्चुअली मीन करते हैं, यू नो, फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर। थैंक यू भाई जान। अच्छा अगली, ओ ये एक मिनट, इसके लिए ना बहुत सारे हैं, स्पेशल होना चाहिए, ए उनसे ज्यादा होने चाहिए। ए लुक एट हर, लाइक पैन एंड लुक एट हर, सुंदर, अति सुंदर, अति सुंदर। देखो बर्थडे गर्ल बोल रही है तो मतलब मैं हूँ। देर इज नेवर अ मोमेंट, मैं इस लड़की को अब 3-4 साल से जानती हूँ, देर इज नेवर अ मोमेंट जब मैंने इसको ऐसे नहीं देखा। लाइक शी इज ऑलवेज स्माइलिंग, शी इज ऑलवेज lifting the mood of everybody. I'm blessed with people around me who loves me so much and who are like me, and I'm like them. Yeah, and guys, one girl who's not insecure in life. I love you. अब पार्टी शुरू करते हैं, बहुत सारा हो गया। हाँ जी, काफी अच्छा कर रहा है, क्या कहना चाहेंगे शो के लिए? Good done. तुमने हो गया। छा गए। हम ये बोलना चाहेंगे कि दर्शक आप हम सबको इतना ही प्यार दे जितना प्यार, उससे ज्यादा प्यार देते रहे। मैं ये बोलना चाहती हूँ, ये तो गुड्डन की टीम हो गई, क्या दर्शक नहीं देखना चाहते कि ये भी एक गुड्डन की टीम बने? अच्छा फाइनली पुलवामा अटैक में जो हुआ, आज हमारे देखिए, पहली आज ब्रेकिंग न्यूज थी कि आज जो बंदा, दो बंदे मारे गए आज, तो वो बहुत बड़ी खुशी की बात है, बट जो हुआ वहाँ पे हम उसको बयान नहीं कर सकते क्योंकि हमारे साथ, हम हमारे घर की चीज़ नहीं गई है, क्योंकि हम उसको फील नहीं कर सकते। जिनके साथ हुआ है वो उसको ज़्यादा फील कर रहे हैं, हम सिर्फ उनको ब्लेसिंग दे सकते हैं, उनके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। क्योंकि मैं कल परसों वीडियो देख रही थी उनके घर वालों की और मैं रोने लग गई, क्योंकि कुछ कह ही नहीं सकते, स्पीचलेस। और भगवान उनको सजा दें, पाकिस्तान। मैं ये कहना चाहूँगा कि जो कुछ भी हुआ, देर इज नथिंग कुड बी मोर हीनियस देन दैट। मतलब इतना, मतलब इस हद तक गिर सकता है कोई? हम इंडियंस तो वी कांट इवन थिंक ऑफ। मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि हमारे जो जनता है हमारे देश में, उन्हें इस वक्त यूनाइटेड रहना चाहिए, उन्हें I would just tell them to be patient and have faith on our on the army people and the government. They are definitely taking the right decision, kyunki
उनको उनका काम पता है और हमें फेथ रखना अभी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो कहते हैं ना जोश में होश नहीं खोना चाहिए, तो ये बहुत ज़रूरी है। इस वक्त हम होश ना खोए और हम बहुत ही मजबूती से और सब कुछ सोच समझ कर उन पर वार करें, और दिस इज़ समथिंग डेफिनेटली इट शुड नॉट बी फॉरगॉटन डेफिनेटली और नीदर इट शुड बी फॉरगिवन। But may also I wanted to add, what happened is bad, what happened is unacceptable, what happened is hideous, what happened is inhuman. But let's understand, a terrorist is a terrorist. Exactly. They don't have a religion. They don't attack a religion. They are a complete set of individuals or a group who think negative, destructive. मैंने पर्सनली मैं इन द सिटी देख रही हूँ कि लॉट ऑफ पीपल आर सेइंग मुस्लिम्स को ये कर दो. आई फील वेरी बैड, ये नहीं होना चाहिए, बिकॉज लेट्स नॉट हैव राइट सिचुएशन इन आर कंट्री. येस वी नीड टू बी अग्रेसिव, येस वी नीड टू टेक स्ट्रॉन्ग स्टैंड, बट ऑल्सो वी नीड टू बी अ लिटिल अवेयर कि ये टेररिस्ट ने किया है, कोई रिलीजन नहीं है, ये रिलीजियस एस्पेक्ट मत बनाइए इसको, बिकॉज राइट्स होंगे हमारे अपने लोग जाएंगे, लेट्स नॉट डू दैट, लेट्स बी मोर मैच्योर एंड पीपल आर मोर एजुकेटेड कि ऑफ कोर्स ये हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई वाला मामला नहीं है, ये एक उनका अलग, वो खराब लोग हैं और खराब लोगों का कोई मजहब नहीं होता है. लेट्स से दिस इज अ मुस्लिम गर्ल स्टैंडिंग राइट नेक्स्ट टू मी, आई डोंट हेट हर, आई डोंट. And so it's not about Hindu Muslim. And one more thing, we should have faith in the government, because लोग बोल रहे हैं कि वॉर क्यों नहीं कर रहे, उन पर अटैक क्यों नहीं कर रहे. मोदी जी पे हमें पूरा विश्वास है, उन पर पूरा भरोसा है, और जब एक वॉर होता है तो बहुत तबाही होती है, और आखिरकार जो जो मासूम लोग होते हैं उन्हीं पे इफेक्ट होता है. तो वो सोच रहे हैं और 100% जो ये हमारे साथ हुआ है, exactly. Have faith in the government. We have to wait and we have to watch. There's a reason why we voted them. Exactly. Let's just have a little faith. India will win. India is winner. Yes, we are. Coming back to Ira's birthday, guys. Yeah. Yeah. Yes. Chalo. Thank you. Hey, dikh raha hai amma, nice. Bolo. नहीं चाहिए हमें. अच्छा, हाँ पहला जो क्या था.